गुड इवनिंग, वेलकम टू नवदुर्गा पॉडकास्ट। होप आप सब सेफ हैं, सुरक्षित हैं और घर पर हैं। जैसे कि हम इन हालातों से गुजर रहे हैं, इस समय फिजिकल हेल्थ से ज़्यादा मेंटल हेल्थ इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि मेंटल हेल्थ हमें बहुत इम्पैक्ट कर रही है। हम जब भी फोन उठाते हैं, न्यूज़ खोलते हैं, बहुत स्टन रह जाते हैं, मेंटली और ज़्यादा बीमार हो जाते हैं। आप यकीन करेंगे, पिछले कुछ समय से मैं अपना फ़ोन साइड में रख देती हूँ, न्यूज़ रिस्ट्रिक्टेड देखती हूँ, कंटेंट वॉचिंग भी बिल्कुल रिस्ट्रिक्टेड कर दिया है कि वो हमारी मेंटल हेल्थ को हैम्पर ना करे, हमें मानसिक तौर पर परेशान ना करे। क्योंकि आजकल चलते हुए हालातों में जो हमें परेशान कर रही हैं वो हैं मानसिक बीमारियाँ, डिप्रेशन, एंजाइटी, कोविड होने से पहले और कोविड होने के बाद, ये हमें बहुत ज़्यादा परेशान कर रही हैं। सो हमारे पास जो आज स्पेशल गेस्ट हैं वो हैं शेरिल रयान एंड सौम्या जी। वेलकम टू द शो बोथ। शेरिल इज अ सेल्फ हिप्नोथिस्ट एंड शी इज़ एन NLP प्रैक्टिशनर, शी इज़ अ सर्टिफाइड काउंसलर। सो गाइज, अगर आपको कुछ भी प्रॉब्लम हो, यू कैन डेफिनेटली कंसल्ट her, and she has an experience of more than 5 to 7 years with the Delhi reputed schools, and she is specialized in kids counseling across the different age groups. And Cheryl is also working as a counselor and educator with an organization called Chariot, and she has a mission to develop the life skills and help them develop through social and emotional learning. And the second guest is Soumya. She is an NLP practitioner, a certified counselor. She has an experience of taking numerous life skills sessions, and she takes in the group as well as individuals. And she is currently also working as a counselor with a reputed UK registered charity, ISVAN, and she provides psychological and emotional support on the helpline dedicated to seafarers globally. So, and both of them collaborated and found a beautiful organization, Save Dreams, which is an online mental health counseling platform, and it aims at developing for the people to express their concerns, apna cultivate and deeper sense of self-awareness. So the idea behind is the therapy is to be economical and accessible to everyone. Welcome to the show, both the guests. Thank you so much for having us today. It's a pleasure having you. Thank you for that lovely introduction. It was a pleasure hosting you. Thank you. So what is mental health actually? Cheryl, would you like to go first? Definitely. So when we talk about mental health includes our emotional well-being, our psychological well-being, and our social emotional well-being. All right. So when three of these aspects are working well, functioning well, what we do is we can cope with our life stresses better, right? We can formulate healthy personal relationships, definitely, right? And also contribute in our society, yeah, in the best possible manner. But if these three functions are not working well, or if they are not working in an effective manner, you will see it has an impact on the three concepts that I just mentioned. So all in all, that is how we define mental health. So basically, to just summarize what Cheryl said, for our viewers who would be more comfortable listening in Hindi, mental health is nothing but aap kaise, the way that आप सोच रहे हैं, आप फील कर रहे हैं और आप बिहेव कर रहे हैं, इन अ नटशेल दैट इज मेंटल हेल्थ। एंड मेंटल हेल्थ एक सर्टेन एज से इम्पॉर्टेंट नहीं होता, यानी कि हम ये नहीं कह सकते कि जब हम बड़े हो जाते हैं तब हमारा मेंटल हेल्थ इम्पॉर्टेंट है या तब हमारा मेंटल हेल्थ वैलिड है। बट जब हम बाई बर्थ, जब हमारा बर्थ हुआ होता है ऑन द वेरी फर्स्ट डे ऑफ आर लाइव्स, तब से लेकर टिल द टाइम वी टेक आवर लास्ट ब्रेथ, बीच में हर टाइम हमारा मेंटल हेल्थ एक तो हमारे साथ होता है और वो इक्वली इम्पोर्टेंट होता है। ये मेंटल हेल्थ होता क्या है? कैसे पता लगता है कि किसी की मेंटल हेल्थ
जी आपकी आवाज थोड़ी क्रैक हो रही थी, आप क्वेश्चन रिपीट करेंगे? कैसे पता लगता है कि डेफिनेटली किसी को कैसे पता लगेगा कि उसकी मेंटल हेल्थ खराब है? ये बहुत ही अच्छा सवाल है, क्योंकि सारे लोग जो होते हैं वो सबकी डिफरेंट पर्सनालिटी होती है, सबकी अपनी डिफरेंट स्ट्रेंथ्स एंड वीकनेसेस होती हैं, एंड सो इसका कोई, आप ये नहीं कह सकते कि कोई एक स्टैंडर्ड बेसिस है, बट पर्सनली जब आपको लगे कि थिंग्स आर नॉट गोइंग राइट इन माई लाइफ, या मुझे बहुत ज़्यादा एक्सट्रीम प्रेशर फील हो रहा है, मुझे एक ऐसी फीलिंग आ रही है कि पहले जब ये ऐसी प्रकार की कोई चीजें होती थी मेरी लाइफ में तो मैं इनको हैंडल कर पाता था या कर पाती थी, पर आजकल मुझे ये चीजें हैंडल नहीं हो रही, आजकल मुझे छोटा छोटा स्ट्रेस भी बहुत बड़ा लग रहा है। फॉर एग्जाम्पल, अगर मैं अपने लिए ढंग से खाना नहीं पका पा रही, दैट लीव्स मी फीलिंग वेरी फ्रस्ट्रेटेड, वाई एम आई नॉट एबल टू डू अ बेसिक टास्क लाइक जस्ट कुकिंग अ मील फॉर माई सेल्फ एंड फर्दर, आई कैन गिव यू इनफाइनाइट एग्जाम्पल्स लाइक दैट। बट वेन थिंग्स गो रॉन्ग विद यू एंड वी हैव टू बिलीव दैट वी आर ऑल कॉन्शियस बींग्स, हमारे सबके अंदर एक आत्मा है, आत्मा से मेरा मतलब है कि हमारे अंदर एक कॉन्शियस है जो हमें बताती है कि हमारे साथ चीजें कब गलत हो रही है, चाहे हम बीमार हो, चाहे हम खुश हो, चाहे हम किसी भी पोजिशन में, वो हमें बताती है, वो हमारी अंदर की आवाज होती है। और जब हमारी अंदर की आवाज हमें ये कहती है कि थिंग्स आर नॉट गोइंग राइट फॉर मी, मुझे लगता है कि मैं उस पॉइंट पे हूँ जहाँ मैं खुद से चीजें नहीं हैंडल कर पा रहा, मैं स्ट्रेस के अंदर हूँ, मुझे अच्छा नहीं लगता, मेरा मन नहीं लग रहा चीजों में, मेरे काम में मेरा मन नहीं लग रहा, या मैं अगर एक स्टूडेंट हूँ तो मैं कॉन्सेंट्रेट नहीं कर पा रहा अपनी पढ़ाई में, या किसी भी यू नो एस्पेक्ट ऑफ लाइफ में मैं कॉन्सेंट्रेट नहीं कर पा रहा, तब हम कह सकते हैं कि इन सम वे योर मेंटल हेल्थ इज इम्पैक्टेड एंड देयरफॉर इट इज सजेस्टेड दैट यू गो एंड टॉक टू एनी मेंटल हेल्थ professional that includes either a psychiatrist, a psychologist, which is a clinical psychologist, and then comes a counselor or a counseling psychologist. So ye teen hote hain. Hamari country mein counselors and therapists are somewhat treated as the same designations, because counselors are equipped to give therapy to people, so are psychologists, but they also do a lot of psychological testing. सो फॉर एग्जाम्पल, वो टेस्टिंग्स जो आपको बता सकती हैं कि आप डिप्रेशन में हैं, या आपको कोई पर्सनैलिटी प्रॉब्लम है, या आपको कोई और अन्य प्रकार का डिसऑर्डर है, तो वो काम क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट करते हैं, जिनके पास आप जाते हैं, क्योंकि वो ऑथराइज्ड होते हैं गवर्नमेंट से, एक बॉडी होती है जो उनको ऑथराइज करती है, जिसका नाम होता है रिहैबिलिटेशन काउंसिल ऑफ इंडिया, शॉर्ट फॉर RCI, वो उनको ऑथराइज करती है कि वो ये टेस्ट कर सकते हैं, बिकॉज obviously किसी को डायग्नोस करना विद अ मेंटल हेल्थ प्रॉब्लम इज कम्प्लीटली इलीगल, एंड कोई भी अनरजिस्टर्ड पर्सन ऐसा कोई भी कदम नहीं उठा सकता, जस्ट लाइक हाउ डॉक्टर्स होल्ड लाइसेंस फॉर प्रैक्टिस, क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट होल्ड लाइसेंस फॉर प्रैक्टिस, एंड देन देर आर साइकेट्रिस्ट जिनके पास आप तब जाते हैं, मैं इस पर इम्फेसाइज करना चाहूंगी, जब आपको बहुत ज्यादा इश्यूज हो रहे हो और आपको लग रहा हो कि आपकी प्रॉब्लम के लिए आपको मेडिकेशंस पे रहना जरूरी है, बिकॉज अ साइकियाट्रिस्ट इज द ओनली पर्सन इन द मेंटल हेल्थ प्रोफेशनल हायरार्की जो ऑथराइज होते हैं, और उनका जो एजुकेशन होता है दैट इज बेस्ड प्योरली ऑन मेडिकल बेसिस, एंड दे आर द ओनली पीपल हु कैन प्रिस्क्राइब यू मेडिकेशन। नो काउंसलर, नो थेरेपिस्ट, नो साइकोलॉजिस्ट, नो मैटर विद हाउ मेनी years of experience, उन्हें चाहे कितना भी एक्सपीरियंस हो, कितने भी पढ़े हो, वो कभी भी आपको मेडिसिन प्रिस्क्राइब नहीं कर सकते आपकी किसी भी कंडीशन के लिए। तो आई होप दैट आंसर्स योर क्वेश्चन। या सो सौम्या एंड शेरिल, जस्ट वन थिंग आई हैव इन माइंड, हम जैसे जो आपने एक्सप्लेन किया, एंड आई एम श्योर जो भी हमारे व्यूअर्स हैं जो अभी देख रहे हैं या बाद में देखेंगे, काफी लोग उससे रिलेट कर पाएंगे, बिकॉज कभी ना कभी लाइफ में ऐसा कोई ना कोई सिचुएशन ऐसी आई होती है जहाँ पे उन्होंने या तो ऐसी चीज कोई फेस करी हो या उनके नोन में किसी ने फेस करी हो, तो दे आर एबल टू रिलेट टू इट। बट एक जो टैबू है सोसाइटी में कि जो भी एक मेंटल इलनेस से जूझ रहा है या कोई मेंटल हेल्थ की बात करता है, तो सबसे पहले आई एम सॉरी टू यूज दिस वर्ड बट सबसे पहले लोग उसको पागल कहते हैं, एंड जो बंदा ये एक्चुअली फील कर रहा होता है ही गेट्स डीमोटिवेटेड कि यार ये लोग तो मुझे पागल समझेंगे, तो यू नो हाउ टू यू नो वो बंदा जो
इस चीज से डील कर रहा है, जिस चीज से जो जैसी चीज जिसको ये इलनेस है, तो व्हाट पर्सपेक्टिव ही शुड कीप सो दैट जो सोसाइटी एक प्रेशर डाल रही है उस पे, एक डीम प्रेशर डाल रही है, उसका उस बंदे पे कोई इम्पैक्ट ना पड़े। बिल्कुल मैम, जैसा आपने कहा कि जब भी हम मेंटल हेल्थ की बात करते हैं, कोई मेंटल हेल्थ डिसऑर्डर की बात करते हैं, सबसे पहले ख्याल यही आता है ये इंसान पागल है, इसको कोई दिमागी प्रॉब्लम है, ठीक है, जिसका इलाज करने के लिए वो डॉक्टर पागलों के डॉक्टर के पास जाते हैं, तो ये सब वर्ड्स यूज होते हैं। और आपने सही कहा कि उसके वजह से वो और डिमोटिवेटेड होता है कि भाई अब मैं अगर गया तो मेरे पे मेरे फ्रेंड्स हंसेंगे, फैमिली पूछेगी, एंड दूसरा चीज आता है कि मैं पैसे कहाँ से लाऊं उस चीज के लिए। तो सबसे पहले आंसरिंग टू दैट क्वेश्चन कि हम स्टिग्मा कैसे हटा सकते हैं, सबसे पहले इट इज इम्पॉर्टेंट कि हम मेंटल हेल्थ जाने क्या होता है, व्हाट इज मेंटल हेल्थ, व्हाट इज द इम्पॉर्टेंस जो हम आज बात कर रहे हैं उस बारे में, एंड वेरी इंपॉर्टेंट टू ब्रिंग इट इन आर डेली कॉन्वर्सेशन। जस्ट लाइक हम लोग फिजिकल हेल्थ के बारे में बात करते हैं कि वो मुझे हेडेक है, मुझे ये फलाना ढिमकाना फिजिकल प्रॉब्लम है, तो हम लोग मेंटल हेल्थ की भी बात करें कि ओ आई फील एंग्शियस टूडे, मुझे आज स्ट्रेस लग रहा है, तो हम उस चीज को डेली कॉन्वर्सेशन में लाए और दूसरों को भी बताएं कि इट्स ओके टू टॉक अबाउट योर मेंटल हेल्थ एंड इट इज इम्पॉर्टेंट नॉट जस्ट टॉकिंग बट ऑल्सो यू नो अड्रेसिंग द कंसर्न दैट यू आर फेसिंग। एंड तीसरी बात है कि आपको अगर लगता है आपके पास कंसर्न्स है, इश्यूज है, क्वेश्चंस है, मेंटल हेल्थ प्रोफेशनल से बात करो सो दैट दे कैन ऑल्सो बेटर अंडरस्टैंड, बेटर आंसर योर क्वेश्चन दैट यू आर हैविंग। एंड देन ऑब्वियसली व्हेन यू सी दैट यू आर फेसिंग सम कंसर्न एंड आपको वो एक प्रोफेशनल हेल्प की जरूरत है, डेफिनेटली रीच आउट। आजकल ऑनलाइन काउंसलिंग सेशंस प्रोवाइड हो रहे हैं जिसमें आप अपने घर के कम्फर्ट से भी यू कैन सीक दैट हेल्प। तो वी सी दैट चेंज कि पहले से तो डेफिनेटली एक इम्पॉर्टेंस लोगों में आई है एंड थैंक्स टू आई थिंक द क्राइसिस दैट वी आर लिविंग इन दैट पीपल हैव अंडरस्टूड द इम्पॉर्टेंस ऑफ मेंटल हेल्थ एंड स्लोली एंड गेटिंग कम्फर्टेबल विद दिस आइडिया ऑल्सो। सो वी सी अ लॉट ऑफ स्टूडेंट्स कमिंग अप कि उनको एंजाइटी स्ट्रेस हो रहा है रिलेटेड टू एकेडमिक्स, रिलेटेड टू देयर फ्यूचर, राइट। इम्प्लॉइज को हो रहा है बिकॉज ऑफ द प्रेशर दैट दे हैव अबाउट फ्रॉम देयर जॉब, फ्रॉम देयर करियर अगेन। तो ऐसा नहीं है हमें प्रॉब्लम नहीं है, इट्स जस्ट हम लोग उस बारे में बात नहीं करना मांगते जस्ट बिकॉज वो स्टिग्मा है। बट अगर हम लोग वो चीज़ को स्टार्ट कर देंगे अपने डेली कॉन्वर्सेशन में लाने के लिए, डेफिनेटली पीपल विल गेट मोर यूज टू इट, दे विल गेट मोर कम्फर्टेबल। येस इट विल टेक सम टाइम बट कहीं से तो शुरुआत होगी और वो शुरुआत हमें करनी पड़ेगी अपने एंड पे जितना हो सके। राइट। एंड आई डू फील कि एक कंसिस्टेंसी रहनी चाहिए हर इंसान में। सी एवरीबॉडी ईदर नाउ और देन हैव ईदर फेस्ड दिस इशू या वो ये चीज आगे फेस करेंगे, मतलब इट इज एन इनएविटेबल थिंग कि हमने अगर अभी नहीं किया तो हम आगे भी नहीं करेंगे, इसका यू कैन नॉट गारंटी। एंड नोबडी थॉट ऑफ नाउ ऑफ अ पेंडेमिक लाइक दिस हैपनिंग अराउंड जहाँ पूरी दुनिया छुट्टी पे होगी। तो शुरू शुरू में लोगों को मजा आ रहा था, अगर आप ध्यान भी दें तो पिछले लॉकडाउन में तो एवरीबॉडी वाज वेरी हैप्पी, शुरू के 2-3 महीने तो बहुत खुश होके उन्होंने हर चीज खुश होके कर रहे कि हाँ ठीक है छुट्टी मिली है, सबको छुट्टी मिली हुई है। बट स्लोली एंड ग्रेजुअली दे रियलाइज दैट इम्पैक्ट। एंड इस बार तो लॉकडाउन हो रहा है तो हर किसी के माइंड में अब टेंशन है, अब ये नहीं है कि यार छुट्टी मिली, अब ये है कि यार हमें काम पे जाना है, हमें काम करना, कैसे लाइफ कैसे आगे बढ़ेगी। तो मैं एक आर्टिकल भी पढ़ रहा था जहाँ पे पहले साल के 8 या 9 केसेस आते थे, अब वहाँ पे महीने के 9 से 10 केसेस आ रहे हैं। तो दैट इज मतलब पीपल आर ओपनिंग अप, बट एक वो कंसिस्टेंट अप्रोच जो बंदे की होनी चाहिए वो एक टाइम पे जाके या तो वो गिव आउट कर जाता है या एक पॉइंट पे जाके उसको लगता है कि आई एम नॉट श्योर कि इसका कोई इम्पैक्ट हो रहा है नहीं हो रहा है। एंड लॉट ऑफ पीपल हैव दैट फियर कि अगर मैं ओपन अप होता हूँ किसी थर्ड पर्सन से, सो वॉट इज दी कॉन्फिडेंशियलिटी क्लॉज दैट इज कमिंग इन टू बिटवीन, कि जो मैं उसको बता रहा हूँ वो उस चीज का मिसयूज नहीं होगा। आई एम श्योर देयर आर रूल्स बट अगेन सिंस इट इज दिस थिंग हैज नॉट पिक्ड अप, तो वो कितना फॉलो होता है कितना नहीं, इसका एक कॉन्फिडेंस दिलाना सामने वाले को बहुत इंपॉर्टेंट है। एंड वो कॉन्फिडेंस तभी आएगा जब वो अवेयरनेस जनरेट होगा। हम लोग अपने कंटेंट से, अपने सोशल मीडिया पोस्ट से, लाइव शो से हम यही मैसेज देते हैं कि मेंटल हेल्थ इज इंपॉर्टेंट and there are people who are ready to help you. There are pro bono sessions being offered by therapists, counselors, especially given jis situation mein hum log hain. Aur jahan tak baat hai confidentiality ki, confidentiality is an ethic of any therapy session,
यू नो कि कोई भी इंफॉर्मेशन जो शेयर होती है क्लाइंट और काउंसलर, क्लाइंट और थेरेपिस्ट के बीच में, वो वहीं पे रहती है. अनलेस एंड अंटिल हमें लगता है कि हाँ काउंसलर काउंसली जो है, क्लाइंट जो है वो अपने ऊपर कुछ उसको हार्म हो सकता है या किसी और को उससे हार्म हो सकता है या फिर कोई अब्यूज़ हो रहा है, एनी काइंड ऑफ अब्यूज़ फिजिकल इमोशनल. एंड अगर हमें बोला जाता है कोर्ट की तरफ से कि हमें एक सो एंड सो इन्फॉर्मेशन देनी है या क्लाइंट ही खुद से बोलता है कि आप ये रिवील कर दो थर्ड पार्टी को इन्फॉर्मेशन, इन दैट केस सिनेरियोज हम फिर भी कॉन्फिडेंशियलिटी ब्रेक करके सर्टेन इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन, नॉट एवरीथिंग बट सर्टेन इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन जो कि ज़रूरत पड़ सकती है वो हम रिवील कर सकते हैं. बट अंडरस्टैंडल ऐसा कोई केस सिनेरियो नहीं है, वो तभी रहता है. अच्छा सौम्य, मतलब आई हैड दिस क्वेश्चन यू नो फ्रॉम अ लॉन्ग टाइम बैक. मतलब जहाँ तक मुझे याद है लास्ट सेशन में मेरा एक क्वेश्चन था बट आई वाज नॉट एबल टू पुट इट अप बिकॉज ऑफ आवर टाइम पॉसिटी. मैं बस ये जानना चाह रहा था जैसे इंडिया के बाहर भी ये सेशंस बहुत कॉमन हैं, इंडियंस स्टिल हैव दैट सेंस ऑफ यू नो अंडरस्टैंडिंग एंड दैट बिलीव कि हाँ हम कर लेंगे, मैनेज हो जाएगा, या दे हैव दैट बिट ऑफ अ पॉजिटिव एटीट्यूड कि हाँ ठीक है हम कर लेंगे, एक वो रहता है अंदर जो ऑब्वियसली मतलब आउट ऑफ इंडिया अगर आप देखो तो वो चीज़ मुझे थोड़ी सी कम लगती है. बट अगेन वहाँ जब इंडिया के बाहर कहीं पे ये सेशंस हो रहे होते हैं या कोई एक्सपर्ट्स होते हैं तो दे हैव अ वेरी स्ट्रिंजेंट एंड अ वेरी ऑर्गेनाइज्ड वे ऑफ हैविंग दिस कॉन्वर्जेशन, हैविंग दिस सेशंस, या एक तरीका होता है जो बहुत ही सिस्टमेटिक वे में चलता है. तो what do you think कि इंडिया में क्या ये चीज पॉसिबल है, और अगर पॉसिबल है तो where do we stand as of now with respect to that criteria happening, you know? Right, I think that's a very well put question first of all, and I'm just going back to the previous question of confidentiality to mention a very important thing which I just want our viewers to know कि कोई भी, जैसे शेरिल ने बताया कि कोई भी वर्किंग प्रोफेशनल, मेंटल हेल्थ वर्किंग प्रोफेशनल कभी भी कॉन्फिडेंशियलिटी ब्रेक नहीं करता. इट इज समथिंग जो मैं गारंटी देके बोल सकती हूँ कि दैट इज द फर्स्ट ABCD दैट वी आर टॉट एज प्रोफेशनल्स टू नॉट ब्रेक द कॉन्फिडेंशियलिटी एंड देन वी मूव ऑन टू थेरेपीज. बट देर आर सर्टेन सिचुएशंस इन विच वी आर ओब्लाइज्ड टू ब्रेक द कॉन्फिडेंशियलिटी एंड दैट इज वेन वी डिटरमाइन कि आप खुद के लिए रिस्क हो, मतलब आप खुद को सेल्फ हार्म कर रहे हो या आप दूसरे को सेल्फ हार्म करोगे. बाय देन वी कैन नॉट कीप दैट कॉन्फिडेंशियलिटी क्लॉज एनी मोर एंड वी कैन बी एंड द अदर यू नो सिचुएशन इज कि अगर हमें कभी भी कोई कोर्ट समन करता है किसी भी पर्सन के पूछने के लिए तब भी हम ये कॉन्फिडेंशियलिटी क्लॉज ब्रेक कर सकते हैं. द थिंग इज दैट बिफोर अ क्लाइंट एंटर्स थेरेपी दे आर अवेयर अबाउट दिस सिचुएशन बिकॉज वी मेक देम अवेयर. हम उनसे एक कंसेंट फॉर्म साइन करवाते हैं जिसमें ये सारी चीजें लिस्टेड आउट रहती हैं. एटलीस्ट आई वाउच फॉर सेफ रन कि सेफ रन में हम एक ऑथराइज्ड कंसेंट फॉर्म शेयर करवाते हैं जिसमें सारी चीजें लिस्टेड आउट रहती हैं. वी पर्टिकुलरली टेल आवर क्लाइंट्स दैट वी आर हैप्पी टू डिस्कस एनी डिटेल्स बिकॉज यू नो देयर माइट बी सम थिंग्स जो उनको समझना है या पीपल आर जस्ट नॉट कम्फर्टेबल अबाउट इट. सो वी टेक द टाइम टू एक्सप्लेन देम कि ये क्यों नेसेसरी है एंड that's when they decide out of their free will whether they want to enter therapy or not. So at no point counselors are not informing the clients and doing things without their consent. Is that is what I was trying to emphasize on. Coming to your question, there is certainly a cultural difference between us and the West, right? And West has always been the yardstick for us. एक वो पैरामीटर है जिससे हम हमेशा अपने आप को कंपेयर करते हैं still developing countries, especially India. पर हमारा कल्चर कैसे डिफरेंट है उनके कल्चर से is that you know our culture teaches us to be collectivistic. That's a technical term. जिसका मतलब होता है कि हमें ग्रुप्स में रहने की बहुत आदत होती है. हमारे कल्चर्स में हम फैमिलीज में रहते हैं, हम ग्रैंड पेरेंट्स के साथ रहते हैं और हमें ये समझाया जाता है कि फैमिली इज सपोज टू बी योर एवरीथिंग. आपको कोई भी दिक्कत हो तो आप अपनी फैमिली से बात कर सकते हैं, राइट? सो इनकरेजमेंट अमंग योर फैमिली, अमंग योर लव्ड वंस कि आप अपने दिल की बात बोले, खुल के बोले, वो इनकरेज करा जाता है. वाइल इन द वेस्ट इससे थोड़ा डिफरेंट होता है, ये चीज भी इनकरेज करी जाती है बट उनके साथ साथ उनकी इंडिविजुअलिटी
ज्यादा इंकरेज करी जाती है, जिसको हम इंडिविजुअलिस्टिक कल्चर कहते हैं. सो कंट्रीज लाइक यूरोप, यूएस, यूके, ये सारी कंट्रीज हैं जो इंडिविजुअलिस्टिक कल्चर को ज्यादा यू नो ज्यादा फॉलो करती हैं, इन द सेंस दैट वो आपको ग्रुप के साथ भी रहने के लिए इनकरेज करती हैं, बट वो कहती हैं कि आपकी जो नीड्स है एज एन इंडिविजुअल, एज अ पर्सन, पहले आप अपने आप को खुद देखो एज एन इंडिविजुअल. आप ये मत देखो कि मैं किसी का भाई हूं तो मेरा डिसीजन इम्पैक्ट हो रहा है, मैं किसी का फादर हूं तो मेरा डिसीजन इम्पैक्ट हो रहा है. आप ये देखो कि मेरी अभी क्या वॉन्ट है. वेयर एज हमारी कंट्री में, क्योंकि हम ग्रुप्स में रहते हैं, हमारे रोल्स बहुत स्ट्रांग होते हैं, कल्चरल रोल्स, फादर, सन, सिस्टर, डॉटर वगैरह वगैरह, इसलिए हमारे डिसीजन उनसे इम्पैक्ट होते हैं. बेसिक एग्जाम्पल, मेरे को जॉब नहीं यूनिवर्सिटी में मिल रही है, क्या मैं अपनी फैमिली को छोड़ सकता हूँ न्यू सिटी में मूव करने के लिए? कंपेयर टू एन इंडिविजुअलिस्टिक पर्सन, शायद वो ना सोचे, वो कहें ओके मुझे मैनहट्टन में जॉब मिल रही है, वहां पे ज्यादा पैसा है, मैं जाऊँगा यहाँ से वहां. सो ये डिफरेंस डेफिनेटली है, एंड दैट्स व्हाई यू नो कल्चर इज अ वेरी इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट इन काउंसलिंग. आप निकाल ही नहीं सकते. सो यू कैन नॉट से कि जो वेस्ट में होता है वो यहाँ क्यों नहीं हो रहा है. डेफिनेटली देयर वुड बी डिफरेंसेस इन द वे वी प्रैक्टिस, ठीक है. फॉर एग्जाम्पल, अगर मेरे पास कोई क्लाइंट आए जो मुझसे बात करे कि उनको किसी पंडित ने बोला है कि वास्तु के हिसाब से उनके लिए ये ठीक नहीं है, अब आप ये चीज किसी वेस्ट के पर्सन को नहीं समझा सकते. या अगर आप किसी वेस्ट यू नो बेस्ड काउंसलर के पास जाओगे और आप उनको ये समझाने की कोशिश करोगे दैट अ प्रीस्ट हैज टोल्ड मी थिंग्स लाइक दैट, ही वुड कम्प्लीटली टेक यू फॉर बीइंग नट्स. आई एम बीइंग वेरी ऑनेस्ट हियर. सो डेफिनेटली कल्चर प्लेज अ लॉट ऑफ डिफरेंस, एंड द वे वी प्रेजेंटली सी आर यू नो आर सोसाइटी डेवलपिंग इन दैट सेंस कि हम एक प्रोसीजर बनाए जिसमें मेंटल हेल्थ इन्वॉल्व हो, एक स्ट्रैटेजी हो कि ओके पर्सन विल गो हियर एंड देन दिस इज द नेक्स्ट स्टेप, वो धीरे धीरे आ रही है, क्योंकि अभी तो हमने मेंटल हेल्थ के टूवर्ड्स खुलना ही शुरू किया है. सो इट इज नॉट जस्ट एन यू नो न्यू एक्सपीरियंस फॉर द कॉमन फोक, बट इट इज ऑल्सो अ कम्प्लीटली न्यू एक्सपीरियंस फॉर द वर्किंग प्रोफेशनल्स हु आर इन द मेंटल हेल्थ इंडस्ट्री, बिकॉज फॉर द फर्स्ट टाइम ड्यूरिंग द पैंडमिक even they are being recognized as heroes, as people who are serving on the front line and helping people to develop to you know develop coping mechanisms, you know manage their anxiety, depression, stress, abuse mein bahut rises hain, unko support karna and so forth. So it's a change for everybody, it's the change for both the parties, and I think the government has now been vocal about you know mental health. Parents have now started to open up that हाँ कुछ ऐसी बातें हैं जो बच्चे नहीं कह सकते हमसे, and it's not necessary कि वो हमसे छुपा रहे हैं deliberately, but it's that कि वो जो you know differences in power है वो हमेशा बीच में आएगा. So a child would always see a parent as a parent, and इसलिए कुछ बातें ऐसी हों जो उन्हें लगे कि मेरे मम्मी या पापा मुझे जज कर सकते हैं इन पे, या मेरे फ्रेंड्स जज कर सकते हैं इन पे. इसीलिए थेरेपी बहुत एनकरेज होती है, क्योंकि व्हेन यू टॉक टू समबडी इन थेरेपी दैट पर्सन इज कम्प्लीटली अननोन. यस देयर माइट बी एज डिफरेंसेस बिटवीन बोथ द क्लाइंट एंड द काउंसलर, बट द फैक्ट दैट दे बोथ द पीपल आर अननोन रियली फैसिलिटेट्स द होल थेरेपी प्रोसेस, बिकॉज वी डू नॉट वट एवर वी टॉक इन थेरेपी वी डू नॉट बेस देम ऑन आर फीलिंग्स, वी डू नॉट गिव जेनरिक रिस्पॉन्सेज लाइक दिस टू शैल पास, वी बेस देम ऑन you know whatever the client is giving us, and we are talking through them, we are exploring reasons why they are feeling in such way, what can be done about it, what is the you know what is the background on the client, kyun aisa unke dimag mein thought aa raha hai, kya unki family history rahi hai, kya unki relationship history rahi hai with you know different people. So we explore a lot of things like that, which I believe a professional only can do. Now you know I also want to send out this message that both these relationships, like a relationship with your therapist and a relationship with your loved ones, they cannot be compared, because they both are vital, right? Even your therapist wants ki aapki achhe relations rahe, kyunki aapke life mein achhe relations nahi rahenge aapke loved ones se, aapke near ones se, to obviously wo aapko impact karega aapki mental health ko. But that being said, you know nobody is obliged, yeah, nobody should feel obliged ki agar aapke loved and dear ones aapko kuch aisa bol rahe hain jo aapko discourage kar raha hai, to aap step forward na kare aur aap uske liye help na le, aur matlab you know ye maan le ki ha chalo main isse baat kar lunga to theek ho jayega, ya wo mujhse bade hain, unka haq banta hai mujhe aise kehne ka. Dekhiye, aapko bura feel karane ka haq kisi ko nahi banta,
आपको नीचा दिखाने का हक किसी को नहीं बनता, और सबसे बड़ा आपका जो हक है वो ये है कि आप कुछ भी फील करें, आपके जो थॉट्स हैं, आपके आइडियाज हैं, आपकी फीलिंग्स हैं, इमोशंस हैं, वो रेलेवेंट है. सो आपको कोई ये आके नहीं कह सकता कि आप इररेलेवेंट हैं. सो आई होप दैट यू नो दैट यू नो प्रोवोक्स पीपल एंड एनकरेजेस पीपल टू टेक दैट स्टेप इफ दे हैव बीन कंफ्यूज्ड अबाउट टॉकिंग टू अ प्रोफेशनल. स्वामी जी, जैसे आपने अभी कहा कि इंडिया में लोग ग्रुप्स में रहते हैं, मैं शायद ही मानो कि शायद हम यू नो जॉइंट फैमिलीज की बात कर रहे हैं, बाहर ज़्यादातर ये ट्रेंड नहीं है. सो मैं आपसे एक बात ऑन जनरल नोट पूछ रहा हूँ कि जो लोग जॉइंट फैमिली में रहते हैं उनकी मेंटल हेल्थ कंपेरेटिवली अच्छी होती है, या जो इंडिविजुअल या न्यूक्लियर फैमिली में रहते हैं उनकी ज़्यादा अच्छी पाई जाती है? आई डोंट थिंक कि मैं इस पर कुछ एग्जैक्टली कमेंट कर सकती हूँ विदाउट रेलिवेंट एविडेंस और स्टडीज अगर मेरे सामने हो. बट मुझे अगेन मैं ये कहूँगी कि कम्प्लीटली डिपेंड्स ऑन अ पर्सन्स पर्सनैलिटी. ठीक है, कुछ लोग ऐसे होते हैं दे आर गोइंग थ्रू सो मच, उनको फैमिली का सपोर्ट भी मिल रहा होता है, उनको लोगों का सपोर्ट भी मिल रहा होता है, बट दे स्टिल फील लोनली. तो आप उनको उस चीज़ के लिए ब्लेम नहीं कर सकते कि हम तो आपको बहुत सपोर्ट कर रहे हैं, आप फिर भी क्यों फील कर रहे हो. मे बी दे आर जस्ट यू नो दे आर अ लॉट ऑफ सर्टेन अदर फैक्टर्स दैट इन्फ्लुएंस दैट बिहेवियर. ऑन दी अदर हैंड कुछ लोग कम्प्लीटली अकेले रहते हैं, काफ़ी लंबे टाइम तक फैमिली से बात भी नहीं होती, फिर भी वो ठीक रहते हैं, खुश रहते हैं, जब भी बात होती है सो दे साउंड पॉजिटिव. सो इट हैज़ टू डू विद अ पर्सन्स पर्सनैलिटी. बट जैसा कि मैंने कहा कि ग्रुप, हमारा कल्चर ग्रुप पे फोकस करता है, तो ग्रुप का मेरा मतलब ये है कि हमें बचपन से सिखाया जाता है कि यू नो यू हैव टू टेक योर नियर एंड डियर वंस इन टू कंसिडरेशन वेन यू मेक डिसीजन्स. सो फॉर एग्जाम्पल अभी मैं अकेली रह रही हूँ, बहुत लंबे टाइम से अकेली रह रही हूँ, बाहर रह रही हूँ, मैं इंडिया में नहीं हूँ, और मैं सडनली डिसाइड करती हूँ कि मुझे कोई पसंद है और मैं शादी करना चाहती हूँ, तो वो डिसीजन मैं खुद नहीं लूँगी. मैं अपनी फैमिली से पूछूँगी कि मुझे ऐसे ऐसे कोई पसंद है, मैं डिस्कस करूँगी, मैं अपने शायद 2-3 दोस्तों को बताऊँ. सो दिस इज वॉट आई मीन बाय ग्रुप इन्फ्लुएंसिंग योर डिसीजन, राइट? बट कंपेयर्ड इन द वेस्ट, मे बी समबडी वुड जस्ट कम टेल देयर पेरेंट्स दैट आई लाइक दिस पर्सन, आई वॉन्ट टू मैरी. Okay, you're just giving the news. I like the person, I want to marry, and parents are like, okay, we are very happy for you. You can, you know, you could find somebody for yourself, and they expect them to find. Whereas we here in our country, we have still the concept of arranged marriages, which work very well for us. So, you know, it has to do about differences between cultures. Cheryl, do you want to add something? या जस्ट फ्यू पॉइंट्स. लाइक जो सौम्या मेंशन दैट देर आर सर्टेन फैक्टर्स जो किसी को प्रीडिस्पोज करता है कि ओके उसके अंदर मेंटल हेल्थ डिसऑर्डर हो सकता है. नाउ दीज प्रीडिस्पोजिंग फैक्टर्स कैन बी योर पर्सनैलिटी, लाइक सौम्या मेंशन, इट कुड बी योर लाइफ एक्सपीरियंसेस, इट कुड बी जेनेटिक्स, कि अगर आपकी फैमिली में किसी को मेंटल हेल्थ डिसऑर्डर रह चुका है, हिस्ट्री रह चुकी है, तो भी आप प्रीडिस्पोज हो सकते हैं. जरूरी नहीं है होगा, पर आपको एक कहते हैं ना इन्फ्लुएंस हो सकता है आपके अंदर, एटलीस्ट हो सकता है वो जीन हो जिससे आप प्रीडिस्पोज हो सकते हैं कि आपके अंदर वो मेंटल हेल्थ डिसऑर्डर होने के चांसेस हैं. सो देयर आर लॉट ऑफ दीज फैक्टर्स आल्सो दैट इन्फ्लुएंस की एक बंदे को मेंटल हेल्थ डिसऑर्डर हो सकता है या नहीं हो सकता है. सो लॉट ऑफ दीज थिंग्स कम इन टू प्ले, एंड दैट इज वाई थेरेपिस्ट, क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट, दे टेक ऑल ऑफ दीज थिंग्स इन टू कंसिडरेशन बिफोर गेटिंग इन टू अ डायग्नोसिस. पूरा प्रॉपर असेसमेंट होता है. राइट, तो चलिए आगे बढ़ने से पहले कुछ लोगों का नाम ले लेते हैं जो हमारे साथ जुड़े हुए हैं, उन्होंने मैसेज भी डाले. सो हमारे साथ सीए हितेश जुड़े हुए हैं. सर बहुत बहुत स्वागत है आपका. नरेश जी जुड़े हुए हैं, के एम शर्मा जी जुड़े हुए हैं, पारस वर्मा जुड़े हुए हैं, और विवेक जी जुड़े हुए हैं. आप सबका बहुत बहुत स्वागत है. जैसा कि आप सब जानती हैं, आज से ठीक एक साल पहले हमने एंक मैक्स का पहला शो किया था, और कोइंसिडेंटली आज के ही दिन हम दूसरा शो भी कर रहे हैं, मतलब एनिवर्सरी बना रहे हैं अपनी. सो इस बीच बहुत सारी चीज़ें बदल गई, लॉकडाउन खत्म हुआ, दोबारा लगा, कभी सोचा भी नहीं था कि शायद दोबारा लगेगा, मुझे ऐसा भी नहीं लगा था कि कभी दोबारा शो करूंगा. और इवन पता है इस बार जब दूसरी लहर कोरोना की आई, उससे पहले जब एक दूसरी बड़ी सुनामी सी लहर चल रही थी शादियों के सीजन की, तो हमारे प्यारे मयंक भैया भी इस बार शहीद हो गए. सो हमारे बीच जो इस समय अवेलेबल है वो है मयंक 2.0, सेकेंड वेव है ये मयंक की, और अब बहुत बदल गए हैं. देखिए कितने मैच्योर क्वेश्चन पूछ रहे हैं, पिछली बार आप देख रहे थे कैसे क्वेश्चन पूछ रहे थे. सो मैं भाई सच से बताऊं, ये शादी से मेंटल हेल्थ पे क्या फर्क पड़ता है? अब म्यूट खोल के बताओ. मेरा तो बिल्कुल मेंटल हेल्थ एकदम ठीक हो जाती है आपकी,
बिल्कुल आप बिल्कुल फिट एंड फाइन हो जाते हो क्योंकि आपको तो ज्यादा यूज करना दिमाग ठिकाने पे आना कहते हैं तो आपको तो यूज करना नहीं पड़ता, आपको जैसा जैसा बोला जाता है आपको वैसा वैसा करना होता है, इट इज अ सिंपल प्रोसेस, सो आपको कोई टेंशन ही नहीं होती। बिल्कुल सही बात, बिल्कुल सही बात। यू नो लास्ट टाइम ना मेरे कुछ एक्सपीरियंसेस हैं, मैं वैसे ही आपके शेयर कर रहा हूं, फिर मैं एक्सपर्ट्स के कमेंट्स भी लूंगा उसके ऊपर। मेरे से पिछले लॉकडाउन में कई लोग कह रहे थे कि आपका लॉकडाउन कैसा जा रहा है, तो मैं कह रहा था बढ़िया जा रहा है, बच्चे बहुत एक्सरसाइज कराते हैं, ऊपर नीचे उनको उठा के ले जाना पड़ता है, लेके आना पड़ता है, मूर्तियाँ खेलना पड़ता है, तो सब ठीक चल रहा है। और मेरा एक फ्रेंड है वो अकेला रहता है अपनी वाइफ के साथ, वो कह रहा है यार ऐसा गया कि दिल कर रहा था यार ये मेरे को खा जाएगी या मैं इसको खा जाऊंगा। सो इस तरह मतलब आई बिलीव इसमें मेंटल स्टेबिलिटी बहुत जरूरी है। तो जो यू नो जो मैरिड कपल होते हैं उनकी भी दो तरह की होती है, तो मयंक ने तो बता ही दिया कि उसकी तो अभी ठीक ठाक चल रही है, अभी अभी शुरू हुई है ना, तो अभी ये पहली वेव है इसके साथ, फिर जब दूसरी तीसरी वेव आएगी तब पता लगेगा। राइट तो मैम मैं आपसे ये जानना चाहता हूँ कि कब ये लगने लग जाता है या कब ऐसे सिंड्रोम्स आते हैं कि मैं पता लगता है इस व्यक्ति को अब हमारी असिस्टेंस की जरूरत है। जैसे मयंक है, अब देखो मयंक बार बार माइक खोलना बंद करना भूल रहा है, ये सिंड्रोम्स में है या और क्या सिंड्रोम्स होते हैं जो हमें पकड़ने चाहिए? Soma, please go ahead and answer that question. I thought you were going ahead because I spoke so much last I'll time. I'll back you up. I'm literally thirsty. So, yeah, I think you should start and then I'll jump in. Okay. Okay. So, mental health disorder, again, you know, talking about ki experience. So, ab aapka married hoke kaisa experience ja raha hai, usse bahut farak padta hai. अब हमारे मयंक जी का मे बी बहुत अच्छा जा रहा होगा, तो मे बी दैट इज व्हाई ही इज यू नो फीलिंग दैट वेल एंड उनका मेंटल हेल्थ वेलबीइंग बहुत अच्छा है। किसी और का मे बी फॉर व्हाटएवर रीजंस नहीं होगा। अब वो जानना जरूरी है कि क्यों उनको लग रहा है कि हाँ मैं मेंटली स्टेबल फील नहीं कर रहा है या आई एम नॉट फीलिंग एज लाइक आई यूज्ड टू बिफोर। Of course, there are changes that happens after once you get married because this is a new phase of life. बहुत सारे changes आते हैं, you know, you're stepping into a new phase of your life with a new family, you know, aapke connections badh rahe hain, you are getting involved in a, you know, long lasting relationship, you have to make decision considering the other person, so a lot of changes that are happening, so time lagta hai a to get used to that, right, and b also to get accustomed to the fact ki okay now this is something that you know I have to have in my life and you know how I can you know take care of the other person as well as I am taking care of myself also, so a lot of these responsibilities also comes up, so wo cheeze definitely again it's a new life experience, it can take a toll, kuch log bilkul smoothly transition kar sakte hain is experience mein, kuch logo ko difficulty hota hai based on their personality ya fir previous relationship experiences या फैमिली के एक्सपेक्टेशंस, पार्टनर के एक्सपेक्टेशंस, वो सब भी मैटर करता है। तो इट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि अगर आपको लग रहा है कि आपके रिलेशनशिप के वजह से मे बी योर मेंटल हेल्थ इज गेटिंग अफेक्टेड, तो आप बैठ के कम्युनिकेट करना उस बारे में, नो फ्रॉम द अदर पर्सन यू नो व्हाट इज देयर मेंटल हेल्थ स्टेट लुक्स लाइक, आपका क्या है, कम्युनिकेट करो क्या डिफिकल्टीज हो रहा है, एंड इफ यू फील लाइक नो देयर इज सर्टेन थिंग्स दैट वी एज अ कपल आर फेसिंग, there are mental health therapists also, mental health counselors also that you can approach and you know seek help from them because they can then help you and guide you to overcome these concerns. But agar aapko lag raha hai ki aap individually hi concern feel kar rahe ho ya your mental health is getting affected, then you can individually also seek that professional help and guidance. So I may want to add something. So besides jaise chalo ye to ek exceptional baat hai ki kisi ki shaadi hui ya koi bhi aisa you know change in life aaya ya wo kahin aur shift hua and something like that, lekin many a time hum ye bhi dekhte hain ki hamare sath jo vyakti you know daily uth baith raha hai hum sote hain is absolutely normal, lekin achanak kisi ko pata lagta hai that he has taken some you know very different step, so aise kya syndromes hote hain jo hame aksar dekhne chahiye apne aas paas ke logo mein jisse hame pata lag sake ki nahi yaar he needs some mental support, right? तो जो हम सिम्टम्स की पहले बात कर रहे थे कि हम देखते हैं कि हमारे डेली लाइफ में चेंजेस आ रहे हैं, हमारे ईटिंग पैटर्न में, हमारे स्लीपिंग पैटर्न में या हमारी सोशल लाइफ में, हम लोग पहले बहुत सोशली एक्टिव थे या हम लोग लोगों से मिलते थे, बात करते थे, अब तो बिल्कुल ही आइसोलेट होने लग गए या हमने बहुत ही लिमिट कर दिया है।
ठीक है, सडनली ये चेंजेस आ रहे हैं, या हम लोग अपने वर्क पे अपने स्टडीज पे उतना कॉन्सेंट्रेट नहीं कर पा रहे, हम लोग अटेंशन नहीं दे पा रहे अपने डेली लाइफ पे, अपने यू नो एनी टास्क एट हैंड बेसिकली, और यू नो वी आर मूविंग टुवर्ड्स अनहेल्दी कोपिंग मैकेनिज्म्स लाइक ड्रिंकिंग, स्मोकिंग, यू नो यूजिंग ड्रग्स. तो अगर ये सारे चेंजेस हमें दिख रहे हैं, दैट मीन्स देर इज समथिंग रॉन्ग. यू नो जो चीजें डेली फंक्शनिंग में नॉर्मल होनी चाहिए उन चीजों में चेंज आ रहा है. वो चेंजेस आपको खुद में भी दिख सकते हैं, दूसरे इंसान में भी दिख सकते हैं. सो अगेन यू नो आस्किंग दैट पर्सन आर यू ओके, इज एवरीथिंग गोइंग वेल विद यू, उनसे पूछो, उनसे जानने की कोशिश करो. अगर वो अप्रोच नहीं कर रहे आप पूछो उनसे, आप उनसे पूछो हम कैसे हेल्प कर सकते हैं आपकी. मे बी दे जस्ट नीड समबडी टू नज देम, टू आस्क देम, राइट, बिकॉज उनके अंदर हिम्मत नहीं हो रही है कि वो जाके अप्रोच करें, बिकॉज अगेन वो फियर ऑफ जजमेंट, फियर ऑफ बींग स्टिग्मेटाइज, वो सब चीजें हैं. तो ये सारी चीजें अगर आपको दिख रही हैं आपके नोन पर्सन में हो रही है, देन द बेस्ट वे इज टू कम्युनिकेट. द अदर वे इज टू ऑब्वियसली टेल देम कि हाँ हम आपको मेंटल हेल्थ प्रोफेशनल के पास ले जाएंगे, हम आपको अपॉइंटमेंट बुक करा सकते हैं, या तो आप अपॉइंटमेंट बुक करा सकते हो, आप उनके साथ जा सकते हो इन ऑर्डर जस्ट टू सीक सपोर्ट, एंड उनके साथ यू नो डेली चेक इन भी कर लो. हे हाउ आर यू, एक टेक्स्ट ही डाल लो, इफ नॉट यू कैन कॉल, यू कैन ऑलवेज यू नो जस्ट ड्रॉप अ टेक्स्ट, आस्क देम. If you can go out, but, take them also along, definitely. So, ye sab cheeze, Sorry, please continue. No, Ryan, please ask. So, what I wanted to ask was, ki, theek hai, these are things which we can do. But coming to my personal front, if let's say, if I'm facing some issue and someone is doing that for me, obviously that person is doing out of concern. But मेरे को वो चीज कभी कभार ऐसी भी लग सकती है कि दैट ही इज एंटरिंग इनटू माय प्राइवेसी एंड आई डोंट वांट हिम देयर, बिकॉज़ वन पर्सन हु इज फेसिंग दैट इलनेस उसको हर चीज फ्रस्ट्रेट कर रही है, उसको वो नहीं चाहिए कि आप हर जगह चें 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 मचाओ या आप हर जगह इन्वॉल्व हो. सो यू नो गेटिंग दैट पर्सन फ्रॉम पॉइंट ए टू पॉइंट बी रिक्वायर्स अ लॉट ऑफ एफर्ट. एंड जरूरी नहीं कि हर बंदे में उतना पेशेंस हो कि वो किसी और के लिए काम कर पाए. तो व्हाट आई वांट टू रियली नो इज लेट्स से आई सी अ पर्सन जिसको ये सिम्टम्स हैं या मुझे ऐसा लग रहा है कि उसको रिक्वायरमेंट है, तो इज देयर अ मिडिल वे आउट, मे बी अ सटल वे जिससे हम उसके लिए यू नो हेल्प भी कर पाए उसको एंड विदाउट यू नो उसका बबल भी ना फोड़े एंड जस्ट स्टे आउट ऑफ हिज प्राइवेसी पोर्शन. But yet we are able to help. So is there any subtle way out or maybe a middle way out for this? So that's a very interesting question, Mayank, because कभी कभी क्या होता है हम लोग out of concern पूछ रहे होते हैं लेकिन दूसरे इंसान को लग सकता है कि हम उसके personal space में बाजन करें. तो the best way here is like I just mentioned कि उनसे पूछो how can we help you and also letting them know कि अगर आपको लग रहा है कि हम ज़्यादा कर रहे हैं या you feel suffocated due to my entrance या due to my presence in your life, तो जस्ट लेट मी नो. तो एक स्पेस उनको क्रिएट करके दे कि जो भी आप ऑनेस्टली मेरे साथ शेयर कर सकते हो एंड आई विल नॉट जज यू फॉर दैट, यू नो. तो लेट देम बी एक्सप्रेसिव, लेट जस्ट एंड द बेसिक थिंग दैट यू कैन डू इज टू जस्ट हियर देम आउट, यू नो, एंड नॉट फोर्स देम. ऑफकोर्स यू नो यू कैन ऑफकोर्स इनकरेज देम टू स्पीक, बट देन अगेन इट इज देयर चॉइस टू नॉट से समथिंग और नॉट टू एक्सप्रेस, राइट. तो हम लोग उनको वो स्पेस दे टू जस्ट बी देमसेल्व्स, राइट. एंड इवन इफ हम लोग डेली चेक इन ना करके हम लोग मे बी हफ्ते में दो तीन बार हमने कर दिया, एक टेक्स्ट ही डाल दिया, इफ यू थिंक कि फोन कॉल मे बी थोड़ा सा और ओवरवेलमिंग लग सकता है, मे बी एक टेक्स्ट डाल दिया, यू नो, मे बी टेकिंग देम आउट इफ दैट इज अ पॉसिबिलिटी, राइट. एंड ऑल्सो आस्किंग देम कि इफ यू आर कम्फर्टेबल विथ यू नो गोइंग टू अ मेंटल हेल्थ प्रोफेशनल, और अगर आपको लग रहा है वो थोड़ा रेजिस्टेंट हो रहा है, हेजिटेंट हो रहा है, तो नोइंग देयर कंसर्न्स कि आपको क्यों लग रहा है कि यू नो आप हेजिटेंट हो रहे हो जाने के लिए या आपको क्यों आप कंफर्टेबल नहीं हो उस आइडिया से, तो आप क्वेश्चंस उनके डाउट्स पूछ के उसको क्लैरिफाई कर सकते हो. बट अगेन द चॉइस रिमेन्स विद द अदर पर्सन. इफ दे डोंट वॉन्ट टू यू कैन नॉट ऑफकोर्स फोर्स देम टू, यू कैन जस्ट बी अ गाइड. आप उनको गाइड कर सकते हो, उनको इनकरेज कर सकते हो, मोटिवेट कर सकते हो, बट टू एन एक्सटेंट. एट द एंड ऑफ द डे they being themselves the individuals, they have to take that decision for themselves. Hum log unke liye decision nahi le payenge even if we want to, you know, even if we think that is the best thing that is possible for them,
even then there is only a limited thing that we can do. But at the end of the day, it is their choice whether they want to go ahead with that or they don't want to. But you can always let them know that they are not alone. We are here for you. If you want to talk to me, okay, just let me know that you want to talk and we can have that talk. So giving them that trust, giving them that space to hear them out, to let them be themselves, that is very important, even if you cannot just proactively help them. But doing all of this, that is something that even a non-professional, somebody who does not even know what mental health is, can do. So this is something that everybody can practice in their daily life and everybody in their, you know, known loved circle. Very nice. यहाँ पे इसी प्लेटफॉर्म के माध्यम से मैं एक डिक्लेरेशन भी देना चाहता हूँ, एक एडवाइस भी देना चाहता हूँ. जैसे कि मैम ने बहुत बढ़िया बात कही है कि अगर आप फोन नहीं कर सकते तो उन्हें मैसेज डाल लीजिए, उनसे पूछ लीजिए, हेल्थ के बारे में पूछ लीजिए. और इस समय हम एक अजीब से वातावरण से गुजर रहे हैं, जैसे कि हम सब जानते हैं कोविड की सेकेंड वेव जो कि बहुत ही भयानक थी, उससे हम लोग गुजर रहे हैं. और मुझे भी डेली बेसिस पे, और हम सब कर रहे हैं, अपने सब फ्रेंड्स को एक मैसेज भेज देते हैं, कहते हैं कि अगर आप सब ठीक है, आपको पूछने के लिए मैं मैसेज कर रहा हूँ एंड एवरीथिंग लाइक दैट. यार ये मत करो यार, ये अच्छा नहीं लग रहा, ऐसा लग रहा है कॉपी पेस्ट करके भेजा हुआ है. मतलब मेरे को पर्सनलाइज फीलिंग नहीं आ रही यार, कम से कम टाइप तो अपने आप करो यार. एक ही लैंग्वेज मेरे को 8 लोग भेज रहे हैं, पता नहीं अब तो मैं रिप्लाई करने का मन भी नहीं कर रहा कि भाई मैं ठीक हूँ, टेंशन मत लो. ऐसा लग रहा है कि आपको आया था, आपने ब्रॉडकास्ट कर दिया है. तो ऐसे मत करो यार, अगर किसी को वाकई मेंटली आपके सपोर्ट की जरूरत है तो शायद ये गलत तरीका है. ठीक है ना, एटलीस्ट गिव हिम अ पर्सनलाइज कॉल या जो मैसेज भी आप लिखो पर्सनलाइज लिखो. ठीक है, इतना लंबा 10-12 लाइन लिखने की जरूरत नहीं है. आप हाउ आर यू पूछ लो, बात बन जाएगी. लेकिन ऊपर मेरा नाम लिख के भेजो भाई कि अंकित सर कैसे हैं आप, तो शायद मैं रिप्लाई करूँ यार. वो रिप्लाई करने का मन नहीं कर रहा मेरे को ना, कि मैं इस बात पर क्या रिप्लाई करूँ, ये तो ब्रॉडकास्टेड है. ऐसे तो दिन में 8 आ रही है और मजेदार बात यह है कि 8ों की लैंग्वेज भी सेम है. सो या तो फिर यही है कि हम भी एक टेम्पलेट बना के रख लेते हैं, थैंक यू वेरी मच, आई एम फाइन, हाउ आर यू. सो डोंट डू दैट थिंग ना, दैट डजंट लुक गुड. ऐसा अच्छा नहीं लग रहा, आप किसी की हेल्प नहीं कर रहे ऐसा करके, यू आर जस्ट प्रमोटिंग योर सेल्फ. कई तो ऐसे महानुभव है कि ऐसा लिखने के बाद नीचे अपनी कंपनी का नाम भी लिख देते हैं. क्या आपको कुछ चाहिए तो इस कंपनी से मंगा लीजिएगा. सो डोंट डू दैट, अच्छा नहीं लग रहा यार ये चीजें, स्टॉप डूइंग दैट. और किसी को के लिए भी अगर आपको जेन्युइन कंसर्न है, कॉल देम, मैसेज देम, बट प्लीज डू इट विद अ यू नो पर्सनलाइज मैसेज. तो पूजा जी ने कह भी दिया कि इज एग्री विद मी, थैंक यू पूजा. आई एम श्योर आपको भी ऐसे बहुत सारे मैसेजेस आ रहे होंगे, तो आज से आप भी उनको रिप्लाई करना बंद कर दो. तो भाई जब तू पर्सनली पूछेगा तब रिप्लाई करेंगे. ओके, सॉरी यहाँ से निकले तो बोलियो, नहीं तो उसका कोई फायदा नहीं. राइट, सो मैं आपसे ये जानना चाह रहा था कि जैसे हम सब इस समय खराब दौर से गुजर रहे हैं, मैं तो सबको कह रहा हूँ कि अगर हम लोग फिजिकली फिट है भी ना, इस समय हम लोग मेंटली तो फिट नहीं है. मेंटली क्यों फिट नहीं है, क्योंकि कहीं ना कहीं से बुरी खबरें आ रही हैं और हम सब उनसे कोपअप करने की कोशिश कर रहे हैं. सो मैम प्लीज डू शेयर सम टिप्स विद आवर व्यूअर्स कि हाउ टू स्टे पॉजिटिव इन दिस टाइम. इस समय अपने आप को पॉजिटिव कैसे रखें. इस समय अपने आप को पॉजिटिव रखना बहुत ही एसेंशियल है, जैसा कि आपने हाईलाइट कर ही दिया है. एंड देयर वुड बी टाइम्स जब हम कुछ कर रहे हों और हमें इतना पॉजिटिव फील नहीं हो रहा हो, राइट, हम कुछ डेलिब्रेटली कर रहे हो. फॉर एग्जांपल मेरा मूड खराब है, मे बी शायद मुझे अपने क्लोज वन के पास अवे होने की न्यूज मिली, उसकी वजह से मेरा मूड खराब हो गया है, और मैं इमीजिएटली ट्राई कर रही हूँ कि मैं अपने आप को ठीक रखूं, मैं उसके साथ कोप कर पाऊं. तो आई वुड जस्ट लाइक टू स्टार्ट ऑन दैट पॉइंट कि वो भी अपने साथ करना ठीक नहीं है, बिकॉज वी नीड टू अलाउ यू नो आवरसेल्फ्स टू हैव अलाउ आवरसेल्फ्स दैट टाइम टू प्रोसेस इमोशंस, क्योंकि अभी इतनी बड़ी चीज हुई है और हम एकदम से अपने से एक्सपेक्ट नहीं कर सकते कि वो चीज से हम बहुत जल्दी बाहर आ जाएंगे. Okay, there seems to be some technical issue. So, ma'am, शायद काफी sharp glitch था वो, एकदम out हो गई. Right. Cheryl, if you want to continue what she was saying, so please go ahead. Okay, I think Soumya is back. Yeah. Yeah, she's. Sorry, back. I think my internet just disconnected from the laptop. So, I was saying that. I'm not sure कहाँ तक सुना सबने, but I was just saying that
अगर आपको ऐसा फील होता है कि आपके साथ कोई चीज हाल ही में बहुत ज्यादा ऐसी हुई है जो आपको इमोशनली इम्पैक्ट कर रही है काफी ज्यादा, सो इट्स ऑल्सो इम्पॉर्टेंट फॉर यू टू अलाउ योर सेल्फ दैट टाइम टू यू नो प्रोसेस इट. आप अगर एकदम से एक्सपेक्ट करोगे कि अब ये चीज मेरे साथ हो गई एंड आप तो आई हैव टू बी फाइन, आई हैव टू फाइंड वेज टू बी यू नो एबल टू कोप विद दिस, तो वो अप्रोच भी सही नहीं है बिकॉज यू आर रशिंग थ्रू द प्रोसेस ऑफ हीलिंग. ठीक है, आप उस चीज को एक्नॉलेज नहीं कर रहे हो कि मैं एक पेन में हूँ या मैं अपसेट हूँ इस बात से, सो वो भी चीज ठीक नहीं है. तो सिंस मैं ये पर्टिकुलरली इस चीज के लिए बोल रही हूँ बिकॉज हमें बहुत सारे लोगों के पास अवे होने की न्यूज आ रही है हर रोज एंड दैट ऑब्वियसली डिस्टर्ब्स अस, चाहे हम उन्हें अच्छे से जानते हों या ना जानते हों. तो अगर हमें उस मोमेंट में ऐसा लग रहा है कि यू नो हमें अकेले रहने का मन है या हमें किसी से बात करने का मन नहीं है, तो हमें अपने आप को बहुत ज्यादा पुश भी नहीं करना अपनी दिल के अगेंस्ट कुछ करने के, कि मैं नहीं कुछ कर लेता हूँ, जाके किसी के साथ बैठ जाता हूँ ठीक हो जाऊंगा. दैट माइट यू नो मेक यू पुट इन अ प्लेस दैट यू मे फील इवन वर्स देन यू स्टार्टेड फीलिंग. सो फर्स्ट इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर यू टू एक्नॉलेज व्हाट यू आर फीलिंग एंड अलाउ योरसेल्फ टाइम. उसके बाद कम्स कोपिंग, फॉर विच देर आर डिफरेंट वेज दैट वर्क्स डिफरेंट फॉर पीपल. मेरे लिए एक चीज है जो मैंने रिसेंटली लॉकडाउन में यू नो अपने लिए एक्सप्लोर करी, कि मुझे कभी कभी जब म्यूजिक सुन के एंजाइटी हो रही होती थी तो मेरी जो भी फ्रेगनेंसेस की कलेक्शन है मैं बस वो जाके उनको स्मेल करने लगती थी एंड दैट यूज टू सूद मी अ लॉट. सो कुछ लोग होते हैं जो स्मेल को लेके बहुत सेंसिटिव होते हैं, सर्टेन स्मेल्स होती हैं जो अगर वो सूंगे तो उनके मन को शांति मिलती है एंड जनरली भी इट हैज बीन प्रूवन. फॉर एग्जाम्पल लैवेंडर की जो स्मेल होती है, लैवेंडर एक फूल होता है, वो आपको हेडेक्स में हेल्प करता है. सो अगर आप वो सूंगे तो यू कैन फील रिलैक्स्ड. सो यू कैन ट्राई दैट. मैं ये नहीं कह रही कि वो आपके लिए वर्क ही करेगा, बट यू कैन ऑब्वियसली ट्राई दैट. फॉर अदर पीपल इट कैन बी जस्ट सोकिंग देयर फीट इन वॉर्म वाटर, क्योंकि वो आपको एक सेंसेशन फील हो रहा है, आपको इमिजिएटली आप देख रहे हो. तो आप कभी भी ये इमेजिन नहीं करोगे कि मैं अपने पैर पानी में डाल के बैठा हूँ पर मैं मीटिंग में हूँ. नहीं, आप हमेशा ये सोचोगे कि जब मैं पानी में पैर डालता हूँ दैट मीन्स वो मेरा रिलैक्सिंग टाइम है. तो कुछ चीज़ें आप ऐसी अपने लिए ढूंढिए जो एक्टिविटीज जिनसे आप अपना रिलैक्सिंग टाइम रिलेट कर पाते हैं. कुछ लोग होते हैं जिनको लिखना बहुत अच्छा लगता है, आप कुछ भी लिखिए, ज़रूरी नहीं है कि वो सेंस बनाए या ज़रूरी नहीं है आपको प्रेशर डालना है अपने ऊपर कि आप कोई कविता ही लिखिए. आप क्या हाल ही में बातें हुई हैं आपके साथ, दिन भर आपने क्या किया, कुछ शायद आपने अपने लिए नया बनाया हो या नया सीखा हो जो करके आपको अच्छा लगा, या कुछ नहीं भी हुआ हो. जरूरी नहीं है कि हम हर रोज ही कुछ नया करें, कभी कभी लाइफ नॉर्मल चलती है, मंडेन होती है, रेपिटेटिव होती है, तो आप उसके बारे में भी लिख सकते हैं. बट वो जो आप टाइम निकालेंगे टू यू नो राइट, टू सिट, टू फोकस, टू रिफ्लेक्ट कि आज मेरे दिन में क्या हुआ, दैट कैन बी रिलैक्सिंग फॉर यू. जो लोग लकी होते हैं उनके पास छोटे गार्डन्स होते हैं या उनके अपने प्लांट्स के कॉर्नर्स होते हैं, वहाँ पे जाके वो अपने प्लांट्स के साथ टाइम बिताते हैं तो उन्हें अच्छा लगता है. अगेन इट हैज़ बीन प्रूवन कि अगर हम ग्रीन देखते हैं तो हमारी आइज के लिए बहुत अच्छा होता है, वो सूद करता है. तो इवन इफ अगर आपके पास प्लांट्स नहीं है, मे बी आपके घर पे कोई ऐसी चीज़ है ग्रीन है, मे बी रूम वॉल इज ग्रीन, आपकी बेडशीट ग्रीन है, सोफे का कलर ग्रीन है, ट्राई टू गो एंड स्पेंड टाइम देयर एंड जस्ट सिट एंड फील. बैठ के आप उस पर अपने हाथ रब करिए, फील करिए कि यू आर टेकिंग टाइम. तो ये जब हमारे को हम फील भी करते हैं चीज़ें तो ये हमें ये रिलैक्स करता है, क्योंकि जब आपको एंजाइटी हो रही होती है आप ये सारी चीज़ें नहीं कर पा रहे होते. तो जब आपको एंजाइटी या नर्वसनेस हो रही होती है किसी भी बात की और अगर आप ये स्टेप्स लें तो आप अपने ब्रेन को फर्दर मैसेज भेजते हैं इन टर्न कि आप फालतू में एंजाइटी ले रहे हो, देयर इज़ नो थ्रेट इन माई एनवायरमेंट, कोई ऐसा पोटेंशियल थ्रेट नहीं है जो मुझे परेशान करेगा, आप गलत वे में ट्रिगर हो गए हो. सो आई थिंक दीज आर वेरी बेसिक थिंग्स. कुछ लोग हैं जो मेडिटेशन कर पाते हैं या सिर्फ एक कोने में ध्यान लगा के बैठे, अच्छी बातों के बारे में सोचे. आई हैव बीन पर्सनली डूइंग दैट, लुकिंग एट माई ओल्ड फोटोज ऑफ ट्रिप्स दैट आई हैव टेकन विद क्लोज पीपल एंड आई लुक बैक, आई थिंक अबाउट ऑल द टाइम्स दैट आई स्पेंट एंड दैट रियली हेल्प्स मी टू कम आउट ऑफ यू नो व्हेन एवर आई एम फीलिंग little anxious about the situation or I have heard some bad news which have you know kind of impacted my mood. And I'm sure Cheryl would like to add more. I think you beautifully put it, Soumya, and definitely self-care is very important and apne aap ko space dena to not feel positive also all the time, that is also important.
जैसे कि हम क्राइसिस में रह रहे हैं, इट इज़ वेरी डिफिकल्ट टू बी पॉजिटिव ए एंड ऑल्सो टू फोर्स पॉजिटिविटी कि नहीं हमें यू नो पॉजिटिव होके ही चलना है और यू नो देयर इज नो अदर वे एंड वी हैव टू पुट अप अ वेरी ब्रेव फ्रंट. जरूरी नहीं है एंड इट इज़ नॉट हेल्दी ऑल्सो यू नो बिकॉज दैट इज समथिंग दैट वी आर फोर्सिंग आवर सेल्व्स टू डू. अगर नहीं अंदर से फील हो रहा है हैप्पी तो डोंट बी you know, but then if you feel ki nahi wo prolonged hi I am feeling unhappy, then definitely that is a red alert that you need to address. But agar ek do din aapko you know we all have our moods, so it's not necessary we feel up all the time. So giving ourselves that liberty ki even if meko aaj nahi feel ho raha to do something that I actually like to do, it's all right, you know, giving yourself that assurance and acceptance ki that is fine, you know, that is not something that I have to do just because वरना लगेगा लोगों को कि मैं सैड हो रही हूँ या ग्लूमी हो रही हूँ या फालतू में टेंशन ले रही हूँ वट एवर टर्म्स दैट आर बीइंग यूज्ड. सो इट्स वेरी इंपॉर्टेंट टू गिव अस दैट स्पेस ऑल्सो. जब हम दूसरों की बात करें कि हमें उनको देना है स्पेस, इट ऑलवेज स्टार्ट्स फ्रॉम अस. सो इट बिगिंस फ्रॉम अस एंड देन इट डेफिनेटली यू नो एंड्स एंड रेडिएट्स टूवर्ड्स आर सोशल सर्कल, आर लव्ड वन. सो वेरी इंपॉर्टेंट. सो ड्यूरिंग द कोविड टाइम्स, मतलब हम पिछले साल से देख रहे हैं बच्चों के स्कूल बंद हैं, एक्टिविटी एरियाज बंद हैं, बच्चे घर पे बैठ के उनकी मेंटल हेल्थ बहुत डिस्टर्ब हो गई है. सो हाउ कैन वी टेक केयर ऑफ देयर मेंटल वेलबींग, क्योंकि बच्चे पढ़ना नहीं चाहते हैं, बच्चे अब खेलना भी नहीं चाहते हैं, बच्चे फिजिकल एक्टिविटी भी नहीं करना चाहते हैं. आई हैव कॉन्वर्सेशन बहुत सारे पेरेंट्स के साथ, दे मतलब वो कह रहे हैं कि वो चाहते हैं कि बच्चे ऑनलाइन एक्टिविटीज सीखें, बी इट ड्राइंग, बी इट एनी टाइकोंडो डांस, एनी फिटनेस एक्टिविटीज, बट बच्चे विलिंग ही नहीं है. सी चेंजेस जो हो रहे हैं वो उनके लिए तो और भी डिफिकल्ट है टू ग्रास्प एंड टू एक्सेप्ट, बिकॉज एक साल से स्कूल नहीं खुला है. कुछ बच्चे जैसे नर्सरी में जो जाने थे, जिनको पता होना था कि ओ स्कूल ऐसा होता है, उन लोगों को वो चांस ही नहीं मिला. सो दे हैव नॉट मेट देयर क्लासमेट्स यू नो फ्रॉम वन ईयर, एंड इवन न्यू क्लासमेट्स आर दे वर गोइंग टू मीट, द पोटेंशियल फ्रेंड्स आर दे वर गोइंग टू मीट, वो सब पॉसिबिलिटी ही नहीं हो रहा. पार्क में जाने का अपॉर्चुनिटी नहीं है बिकॉज ऑब्वियसली इट्स नॉट सेफ. तो घर में रह के उनका भी ऑब्वियसली मेंटल हेल्थ इम्पैक्ट हो रहा है, राइट? तो उनको भी इफ वी as parents expect ki no they have to be productive, that is also not right, because we have to understand that you know mentally they are also very much affected by all the changes that are happening, right? To unko sabse pehle to again wo space dena ki unse poocho ki acha aaj aapko kaisa lag raha hai, kya cheez aapko affect kar rahi hai, unke sath wo ek conversation bithana you know as a friend very important, taki unko at least wo aake bol sake, because many times and mostly children are not able to you know voice out their emotions, unko pata hi nahi hai wo kya feel kar rahe hai, right? To unko wo words sikhana very important because it will help them in the future also. So abhi se wo cheeze sikhana and also ek you know daily schedule bana sakte hai ki theek hai aaj itni der ke liye hum ye karenge, padhai karenge, you know, not just padhai, not just you know online webinars or something that they have to be enrolled in, but a mix of lot of activities that they like. So by asking them ki acha aapko kya acha lagta hai karna and unke sath involve hoke wo activities karna, it could be any game, it could be any play, maybe even online agar webinars attend kar rahe ho to maybe you can just sit with them, attend it with them so that they know acha mere parent bhi mere sath kar raha hai, right? So they feel included, they feel they're not alone, right? But also importantly giving them that space wherein you know they can be just, they can just say no, that they don't want to do something, and without any form of you know restriction ya unko ye nahi hona chahiye ki acha main mana kar dunga to mujhe mere parent daatenge ya wo upset ho jayenge. So giving them that assurance ki agar aapka man nahi kar raha to that is also perfectly fine, you know, and giving them of course that kind of a support, guidance, space to be themselves, you know, padhai agar karni hai theek hai thoda time padhai kar lete hain, you know, asking them what they want to do, right? And definitely I mean there is a lot of time at hand, so doing a lot of other activities, at home activities kar sakte, agar hum bahar ja ke nahi khel sakte to we can do at home activities, maybe आप दोनों साथ में योगा कर सकते हो, यू नो ऑनलाइन करके, या मे बी कोई डांस कर सकते हो, यू नो दैट इज समथिंग दैट दे विल एंजॉय, या कोई और फन एक्टिविटी कर सकते हो. तो मे बी अगर हम पैर अप होके अगर ऐसी चीजें करें तो दे विल आल्सो फील
they're enjoying their time, and also they'll feel that bond be strengthened over. So these are things that we can do, and definitely giving them a hope that, you know, things will get better. And of course, if you feel that nahi unka mental health zyada impact ho raha hai, definitely reaching out to a child psychologist who can definitely, you know, conduct sessions for them, and they can you know, seek guidance from them also. So wo bhi hum log ek option leke chal sakte. So during this time, COVID times, did you encounter any of the mental illness cases for kids? तो कुछ मेंटल हेल्थ डिस्टरबेंस के केसेस आपने एनकाउंटर किए हैं, या कुछ आपके पास प्रोज एंड कॉन्स उनकी सिचुएशंस के बारे में डिस्कशंस आए हैं? एनी कॉमन प्रॉब्लम दे आर फेसिंग? सो ऑनलाइन हम लोग एडोलेसेंस से ज्यादा डील करते हैं, 18 अबव या यू नो 18 एज इंडिविजुअल्स. तो हम लोग ज्यादातर यही देख रहे हैं कि स्ट्रेस एंड एंजाइटी रिलेटेड टू कोविड, क्योंकि अनसर्टेनिटी है. There is lack of hope, right? There is lack of any positivity of any kind. So, हम लोग stress and anxiety ज़्यादा देख रहे हैं prevailing, and not just in fact specific to adolescents, but also to other age groups also, because everybody is going through the same thing. There, we are all in the same boat. So, stress and anxiety is a common mental disorder that we have come across since the past year that every individual is going through. We as professionals are going through the same. So, you know, we can only imagine and understand that other people are also going through the same. And maybe, you know, they are going through worse also. You know, panic attacks, anxiety attacks bhi ho raha hota hai. So, a lot of these complaints are also rising up. And, of course, there are strategies to handle that also. But sometimes, if it gets severe, medications bhi required ho sakta hai. For that, we obviously direct them to a clinical psychologist. But answering to your question, two major concerns that are coming up are anxiety, and the other one is stress. So, see, we... very nice. Before we go for our final question, मैं अपने व्यूज को बताना चाहता हूँ, अगर आप चाहें तो मैम से कनेक्ट हो सकते हैं. इनकी वेबसाइट के एड्रेस हमने नीचे दिया हुआ है, आप वहाँ से मैम की वेबसाइट पे विजिट कर सकते हैं. फेसबुक और इंस्टाग्राम पे भी आप मैम को फॉलो कर सकते हैं, सो यू कैन गेट सम गुड टिप्स देयर आल्सो. So over to Mehta. Thank you, sir. बस एक लास्ट चीज़ probably, because we are actually out of time, and though हम इस सेशन को और आगे बढ़ा सकते हैं, हमारा मन है, क्योंकि ये ऐसा टॉपिक है जिसपे आप जितनी बातें कर लो उतनी कम लगती हैं, बिकॉज हर एक पॉइंट पे, हर एक जगह, यू नो, एक इनपुट पे एक नया सवाल खड़ा हो जाता है हमारे सामने. सो बट एनी हाउ, मैं जस्ट अ क्लोजिंग थिंग इज कि आज की डेट में हर बंदा परेशान है. आप जहाँ फ़ोन करो, जिसके पास फ़ोन करो, वो हर बंदा परेशान है. या तो उसके नोन में किसी को दिक्कत है, या उसके घर में किसी को दिक्कत है. तो यू नो, देयर इज़ अ लॉट ऑफ नेगेटिविटी अराउंड अस, एंड इट इज़ वेरी डिफिकल्ट टू मेंटेन अ पॉजिटिव साइड जब ना तो आपके आसपास या आपके लव्ड वंस की लाइफ में कोई चीज़ अच्छी हो रही हो. सी, अगर आपकी लाइफ में एक एस्पेक्ट सही चल रहा हो, तो वो आपके बाकी नेगेटिव एस्पेक्ट्स ऑफ लाइफ को एक तरह से काउंटर कर देता है, कॉम्पनसेट कर देता है, कि आपके मन में तो चलो एटलीस्ट ये चीज़ सही चल रही है. बट जब हर चीज़ ही खराब चल रही हो, सो यू नो हाउ टू जस्ट हैंग इन देयर फॉर दैट सर्टेन पोर्शन ऑफ टाइम, कि ठीक है, बिकॉज एज ऑफ नाउ वी एक्चुअली हैव टू, वी डू नॉट हैव एनी अदर ऑप्शन. अब जैसे नोएडा में फिर से एक लॉकडाउन एक्सटेंड हो गया है फॉर वन मोर वीक, बट अब हमें भी नेक्स्ट अभी समझ में आ रहा है, कल का पता नहीं, हम कल क्या करेंगे, कैसे करेंगे, काम आएगा नहीं आएगा. तो यू नो देयर इज अ लॉट ऑफ थिंग्स व्हिच आर गोइंग ऑन बिटवीन अस. तो यू नो टू हैंग इन देयर, वो एक कोई ऐसा कोई आपका यू नो गाइडेंस हो जो हम फॉलो कर सकते हो. आप बोथ ऑफ यू, सौम्या एंड शेरिल, बोथ ऑफ यू. थैंक्स शेरिल. आई वुड जस्ट गिव वन लाइन आंसर टू इट, व्हिच आई होप समराइजेस, इज दैट focus on what you have than focusing on what you don't, because it's hard time for everybody and we all have choices, right? Ya to hum news on karke sari negativity wali news sun le, theek hai, ya hum ye choose kare ki theek hai, let's focus on things I have. Okay, so maybe I have lost few relatives in you know couple of months. There has been very struggling time. Maybe I'm struggling with my own job, kyunki jobs nahi hain bilkul bhi. But iske besides bhi, if I look, kya wo cheeze hain
मुझे मिल रहा है, क्या मुझे दो वक्त का तीन वक्त का खाना मिल रहा है, शायद हाँ. क्या मेरे पेरेंट्स मेरे साथ हैं, क्या वो हेल्दी हैं, शायद हाँ. क्या मैं हेल्दी हूँ, शायद हाँ. क्या मैं अलाइव हूँ, मैं ब्रीथ कर रहा हूँ और मैं आज ये सेशन अटेंड कर रहा हूँ और लोगों के साथ, शायद हाँ. सो आई थिंक इट्स वेरी इंपॉर्टेंट टू फोकस ऑन व्हाट यू हैव देन नॉट व्हाट यू डोंट हैव एंड बी थैंकफुल बिकॉज एट सेफ रिल वी ट्रूली फील दैट gratitude can take you out from the deepest of sorrows, no matter how bad the situation is. And there is always and always something thankful to be thankful for. I mean, you know, when a person loses one hand, is only when they can appreciate the one left. So, and we truly practice gratitude in our organization. We help our clients to develop that feeling because we have had clients in the past. Sorry, I'm elaborating a bit on more, but we have deliberately have clients who said, हमें ग्रैटिट्यूड काम नहीं आता, हमें कुछ रैशनल चीजें समझाओ, एंड दे एंड अप डूइंग ग्रैटिट्यूड एंड देन दे सेड दैट ओके वी माइट नॉट बी यू नो वेरी थैंकफुल, मतलब अभी भी इतना कोई फर्क नहीं पड़ रहा, बट यस वी कैन से वी आर बेटर फ्रॉम वेयर वी स्टार्टेड एंड दैट्स प्रोग्रेस. एंड जस्ट इवन इफ यू राइट थ्री थिंग्स और इवन वन थिंग दैट यू आर हैप्पी अबाउट, ग्रेटफुल अबाउट टुवर्ड्स द एंड ऑफ द डे, दैट ऑल्सो मेक्स अ लॉट ऑफ डिफरेंस. आपको पर्पसली राइट करने की भी जरूरत नहीं, मेंटली नोट भी करना इज इम्पॉर्टेंट, यू नो, जस्ट इवन वन थिंग दैट यू कैन जस्ट मे बी लिस्ट डाउन, जो चीज आपको हैप्पी करती है या जो चीज आपको लग रहा है कि यार ये चीज ठीक नहीं होती लेकिन वो ठीक हो गई, या जिसकी तरफ आप ग्रेटफुल हो, इवन इफ एवरी डे यू फील कि नहीं वही चीज मैं रिपीट कर रही हूँ, नो वरीज एट ऑल, दैट जस्ट शोज दैट यू आर ग्रेटफुल एंड यू आर अप्रिशिएटिंग दोज वंडरफुल थिंग्स इन योर लाइफ. एंड सेकेंड मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग इज टू ड्रॉ दैट सर्कल ऑफ कंट्रोल. Right, so that is the one strategy that we also use often in our sessions. Ek hota hai circle of concerns wherein we write all our concerns, all our worldly concerns. But dusra circle jo hota hai circle of control, we write things that we can control, as in we can do. We can control our thoughts, we can control our actions, right? We can also manage our feelings effectively. Lekin dusro ki thoughts, dusro ki feelings, dusro ke actions we cannot control, right? So agar hum wo circle mein wo cheeze likh denge jo hum kar sakte hain. We are focusing on energy, you are focusing on mental energy, mental efforts, time into doing certain things jiska product result mil sakta hai because those are the things we can handle. But agar hum un cheezon pe bhi focus karne lag jayenge jo cheez hamare handle hum kar hi nahi sakte because it is not in our control or in our circle of control, we will end up just being disappointed. So acknowledging that, identifying things that we can ourselves do in order to deal with these changes that we have written, definitely makes a lot of difference. And you know, it just boils down and focuses your attention towards only limited things that you can do from your end. Okay, thank you very much to both the guests. Or hame Facebook bar bar keh raha hai, we had already exceeded our time limit, so I am really sorry ki mereko yahan pe conversation bahut karni padi. It's really bahut hi achhi thi aur kafi log questions bhi pooch rahe hain, so thank you very much Soumya, thank you really for joining us. Thank you, Preeti ma'am, for giving us this platform, and thank you, Mayank, for creating such a good platform जहाँ पे हम आके इतनी अच्छी बातें discuss कर पाते हैं। मैं बस कुछ शब्द कहके अपनी आज के live session को end करेंगे। You know, हम लोग इस समय एक खराब दौर से गुजर रहे हैं, हम सब जानते हैं, mental health हम सबके लिए एक issue बन चुका है। और ये वो समय है जब हमें पता लगा कि प्रकृति के सामने ना आदमी की कोई हैसियत है ही नहीं। एक छोटा सा वायरस आदमी को कहां से कहां ले जाएगा ना, हम सोच भी नहीं सकते। एक छोटा सा सैलाब या पानी की एक छोटी सी धार जिसको लोग यू नो बाढ़ कह देते हैं, एक तेज हवा का झोंका जिसको लोग बवंडर कह देते हैं, एक ऊंची सी उठी हुई लहर, एक हल्की सी कपन धरती की जो है ना मानव जाति को क्षण भर में खत्म करने की ताकत। इसीलिए प्रकृति से जब आप हार रहे हो ना तो पॉजिटिव रहना बहुत जरूरी है। जो चला गया उसको हम वापस नहीं ला पाएंगे, इस कोशिश में रहिए कि जो हमारे साथ हैं उन्हें मत जाने दीजिए। यू नो अभी कुछ दिन पहले हम एक बिजनेस मीटिंग में बैठे थे और किसी ने पूछा, ये वैसे पिछले साल की बात है, मैं दोबारा से आपके लिए दोहरा रहा हूँ, तो क्या हुआ कि तब भी लॉकडाउन चल रहा था, लॉकडाउन खत्म होने के आसार अभी दिख नहीं रहे थे, अप्रैल की बात है पिछले साल की, तो किसी ने पूछा कि सर अब आपका क्या बिजनेस गोल होगा जब ये लॉकडाउन खत्म हो जाएगा, 2021 के लिए आपने क्या सोचा। किसी ने कहा सोचा है कि प्रोडक्शन अब मैं पहले जितनी तो शायद नहीं ला पाऊं, लेकिन पहले जितनी के 90% भी ले आऊं ना
तो ये मेरा 2021 तक के लिए गोल बन चुका है। फिर किसी ने कहा कि नहीं नहीं मैं हर साल लगभग 20% की ग्रोथ ला रहा था, इस बार 10 तो लानी है, तो 2021 का ये गोल है कि भाई जो है 21 जब आए ना तो मेरी ग्रोथ कम से कम 10% तो बढ़ चुकी है। किसी ने कहा कि मैं बहुत समय से अपने वर्कर्स के लिए कुछ नहीं कर पाया, पिछले भी बार भी डिमोनेटाइजेशन था, ये था वो था, तो मैं अपने बोनस कुछ बोनस नहीं दे पाया, तो मेरा 2021 का लक्ष्य ये है कि बिजनेस को इस पोजीशन तक जरूर लाया जाए कि यू नो हम अपना यू नो काम करते रहे। किसी ने कहा कि हालात बहुत खराब है, हो सकता है कंपनी बंद ना करनी पड़े, अभी तो गोल थोड़ा छोटा है, छोटा गोल ये है कि उस कंपनी चलती रहे। तो स्पीकर ने दोबारा पूछा कि मैं आपको बताऊं मेरा 2021 तक का गोल क्या है, उसने कहा हाँ बताइए ना, उसने कहा मैं चाहता हूँ मैं और मेरा परिवार 2021 देखें, हम सब जीवित रहें, हमारा पहला गोल वो है जो हम नहीं देख पाए, ठीक है ना, बाकी सब चीजें वेट कर सकते हैं। गिलास आधा खाली है या आधा भर चुका है, इससे ज्यादा जरूरी ये है कि हमारे पास वो गिलास है। जिंदगी में अभी आधा भरने की जरूरत है या आधा कभी खाली बचा हुआ है, इससे ज्यादा इंपॉर्टेंट बात यह है कि जिंदगी है और ये गिलास नुमी जिंदगी हमेशा बनी रहे। तो इसीलिए पहले लक्ष्य की ओर ध्यान दीजिए, वो लक्ष्य है अपने आप को और अपने प्रियजनों को सुरक्षित रखना, बाकी काम हम बाद में कवर अप कर लेंगे। इस उम्मीद के साथ कि हम सब 2022 भी ऐसे ही देखेंगे, हम आज के सेशन को विराम देते हैं और थैंक यू वेरी मच सौम्या एंड शर्लिन, आपकी वजह से हम आई एम श्योर आज बहुत सारी पॉजिटिविटी हमने क्रिएट करी है। थैंक यू भाई, थैंक यू प्रीति एंड थैंक्स टू द वंडरफुल व्यूअर्स जो कंटीन्यूअसली हमारे साथ जुड़े हुए थे। सो थैंक यू वेरी मच, थैंक यू सो मच एवरीवन, थैंक यू फॉर बीइंग सच वंडरफुल पार्टिसिपेंट्स, थैंक यू।